मार्च के बाद ये पूरी गर्मी शांत करवा देंगे। लेकिन उन नौजवानों की गर्मी कैसे निकालोगे जो नौकरी मांग रहे हैं? क्या हमारे मुख्यमंत्री जी कंप्रेसर है जो गर्मी निकाल देंगे? ये चुनाव ये चर्बी और पता नहीं गर्मी और चर्बी की बात नहीं है। इस चुनाव आज हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश के मतदान की, जहां पर 11 जिलों में 58 विधानसभा सीटों पर चुनाव होने वाला है। यह चुनाव 10 फरवरी को होगा और इसका मूल्यांकन यानी मतगणना इसकी 10 मार्च को होंगी। साथ ही आपको बता दें कि इसमें जातिवाद को लेकर इसमें कौन सी पार्टी ने कितने प्रत्याशी मैदान में उतारे हैं, यह भी हम आपको बताएंगे। पर सबसे पहले बता दें कि इस समय मथुरा और मुजफ्फरनगर में सबसे ज्यादा प्रत्याशी मैदान में उतारे हैं। इसमें मथुरा में और मुजफ्फरनगर में 15 प्रत्याशी अपनी किस्मत आजमा रहे हैं। साथ ही आपको बता दें कि सपा और आरएलडी के गठबंधन ने अपने प्रत्याशी यानी मुस्लिम वोट इसमें 58 विधानसभा सीटों में 12 प्रत्याशी उतारे हैं। साथ ही कांग्रेस ने 11 और बसपा ने 15, लेकिन बीजेपी ने एक भी मुस्लिम वोट मैदान में यानी एक भी प्रत्याशी नहीं उतारा मैदान में। तो चलिए जानते हैं कि किस प्रकार इसमें यह सब कुछ देखने को मिलेगा और क्या कुछ इसमें इस मतदान में देखा जाएगा खास, यह आपको दिखाते हैं अपनी इस खास खबर में। 58 विधानसभा सीटों पर 623 प्रत्याशी अपनी किस्मत आजमाएंगे। इस समय सबसे ज्यादा मथुरा और मुजफ्फरनगर में 15 प्रत्याशी अपनी किस्मत आजमाएंगे। प्रत्याशियों की औसतन आय 3.72 करोड़ है और 156 प्रत्याशियों पर आपराधिक मामले भी चल रहे हैं। साथ ही बता दें सपा और आरएलडी के गठबंधन से पहले चरण में 12 प्रत्याशी यानी 12 मुस्लिम मैदान में उतारे हैं। वहीं कांग्रेस ने 58 सीटों पर 11 मुस्लिम प्रत्याशी सीटों पर उतारे हैं। बीएसपी ने 15 मुस्लिम उम्मीदवारों को टिकट दिया, जबकि 58 सीटों पर बीजेपी ने एक भी मुस्लिम प्रत्याशी को सीटों पर नहीं उतारा। साथ ही बता दें बीजेपी को भरोसा है कि इस बार भी जाट उसके साथ रहेंगे। यह भरोसा इसलिए है क्योंकि बीजेपी ने 13 जाट विधायक चुने, वहीं 12 बीजेपी के विधायक और 3 योगी सरकार के मंत्री हैं। लेकिन इस बार अखिलेश यादव के साथ जाट जयंत चौधरी हैं जो जाटों का वोट काट सकते हैं। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों को जानने के लिए जुड़े रहिए न्यूज़ 19 के साथ। नमस्कार।